असलकम वरक तमाम बुजुर्गों और भाइयों को जुमे का दिन बहुत बहुत मुबारक हो जन्नतफ़िर दोस्त की खसूसियत बहुत ही आला बयान। तमाम दोस्त जरूर देखें और हमारे चैनल का विजिट करते रहें कर जन्नतों की किसम जन्नत जन्नतमाए जन्नत दार्सलाम है जन्नत नईम है जन्नत आदम है सात आठ जन्नत बाबा सबसे आलाहा व अरफाह अलफिरदोस हरी शरीफ में जब भी दुआ मांगो तो अल्लाह तला से जन्नतल्फिरदोस मांगो वो बहुत आला और अरफा और बेहतरीन है वह हमें नहा तक हार और जन्ना सारी जन्नतों की नहरें और नेमतें और खुशियां वहां से शुरू होती है तकसीम एक रवायत में वो है वो अम्बियाल एम की जगह है और फरमाया मैं अल्लाह से कहूंगा कि मेरी सारी उम्मत को जन्नतफरदोस नसीब फरमाए अल्लाह तला हम सबको जन्नतफरदोस नसीब फरमाए सुबह अल्लाह क्या कहना है क्या मजेदार है क्योंकि दुनिया में आपका उम्मती होना शरफ हासिल हुआ आपके तवस्त से हिदायत नसीब हुई आपके लाए हुए कुरान से तालीमत मिली आपकी सुन्नत से हमें रहनुमाई रोशनी मिली और आप आगे गए और आपने फरमाया मैं अल्लाह से कहूंगा मेरी तमाम उम्मत को जन्नतफरदोस में दाखिल करें वो जिस आदमी ने आपको कहा बुखारी मनाकब में है अरे मुझे आपसे मोहब्बत आपने ये फिर उसने कहा ओहब्बो कहा आपने फिर उसने कहा ओहिबो का, का आपसे बहुत मोहब्बत है आपने कहा सच के थे उसने कहा काफा आइन अला कसरत सलात व सियाम व सदका फिर मेरी मदद करें ना नमाजे खूब पढ़े सदकात दे खैरात दे और इफ्फत दामनी जाने न मैं आपको साथ रख सकूं पैगंबर के साथ रहने के लिए भी तो कुछ सामान चाहिए अबू तालिब को आपने में कहा मेरे चाचा जान कुल कलिमतन उंद मल कयामा कलमा पढ़ ले ताकि उसकी वजह से क़यामत के दिन शफात कर सकूं। बगैर कलमे के शफात अंबिया और शफात और मुज़तबा और शाफ और शफा नसीब नहीं होगी अल्लाह ताला शफ़ात नसीब फरमाए और उससे महरूम न फरमाए तो मेरे भाइयों बुजुर्गों और मेरी बहनों जिस तरह हमने मुफ्ती जरूल खान साहब की आवाज़ में ये प्यारी कारगुजारी सुनी तो इसमें बताया गया था कि जब भी मांगना है तो अल्लाह पाक से जन्नतलफरदोस की दुआ मांगो क्योंकि जन्नतलफरदोस ही बड़ी जन्नत है तो इस बयान में हमने जो कुछ अहस किया है तो ये जन्नत तो हमें कुछ शराब मतलब जो अल्लाह ने हमें कुछ सिखाया उस पर अमल पेरा होंगे तो हमें ये इनशाला हासिल होगा जजाको